आदर अदाब अभिनंदन आभार। मैं मानस और स्वागत है आपका एक बार फिर से सफरनामा में। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है एक बार फिर से उन लोगों के लिए जो लोग बेसिकली काम शुरू करना चाहते हैं, अपना बेसिकली बिजनेस करना चाहते हैं और मेहनत करके वो पैसा कमाना चाहते हैं। तो आज मैं एक बार फिर से आ गया हूँ अमेरॉन पावर पे, जहाँ पे आप लोगों को इंजन ऑयल के बारे में बताने वाले हैं। इंजन ऑयल से रिलेटेड किसी को भी काम शुरू करना हो यार तो आप सर से मंगवा सकते हैं। बहुत ही रीजनेबल रेट में आप लोगों को यहाँ पे इंजन ऑयल, लुब्रिकेंट सब कुछ मिलने वाला है और हर तरह की वैरायटीज होती है, मतलब 2 व्हीलर 4 व्हीलर सब कुछ मिल जाता है यहाँ पर। तो चलिए चलते हैं ऑफिस के अंदर, मिलते हैं मैडम से और देखते हैं इस बार की क्या क्या वैरायटीज है और कितने के वो हमें दे रहे हैं। तो दोस्तों मैं फिर से आ गया हूँ अमेरॉन पावर पे और यहाँ पे देख सकते हैं इंजन ऑयल की वैरायटी एक बार हम फिर से आप लोगों को दिखाने वाले हैं। यहाँ मिलते हैं मैडम से। हेलो मैडम, कैसे हैं? बढ़िया सर, आप बताइए। बढ़िया। तो यहाँ आज हम अपनी वीडियो में क्या वैरायटी दिखा रहे हैं मैम? सर आज की जो हमारी वीडियो रहने वाली है वो है इंजन ऑयल पे बेस्ड है। जी जी। और सर एमरॉन इंजन ऑयल है हमारा। ओके सर ये देखिए कुछ इस तरीके से पैकिंग है इसकी। ये रहेगी कुछ इसकी पैकिंग, ये देख सकते हैं आप लोग, ग्रीन कलर का बॉक्स होने वाला है। सर ये 1 लीटर का पैक है जी। और इसका जो मल्टी ग्रेड है सर वो है 20W40। ओके सर ये 900 ml में भी अवेलेबल है। अच्छा, ये रहेगी कुछ बॉक्स की पैकिंग, ये देख सकते हैं आप लोग, पूरे ब्रांडेड जैसे आप लोगों के इंजन ऑयल आते हैं सेम वैसी पैकिंग बना रखी है। और ये देख सकते हैं एनग्रेडेड दे रखा है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ऐसा कुछ कॉपी वाला माल ये नहीं लगेगा। और बैग से अगर मैं डिटेल दिखाऊं तो ये देख सकते हैं पूरा आईएसओ ब्रांड वगैरह सब कुछ ऐसे मेंशन दे रखा है और एमआरपी होने वाली है 340 रुपए की। तो ये मार्केट में कितने तक का निकल जाता है? सर ये मार्केट में आपका 250 to 280 आराम से सेल होता है। ओके। तो जो ये आपको जैसे इसका जो एमआरपी वो यहाँ पे दे रखा है 340 है जी मैम, पर ये आपको यहाँ से हाफ से भी बहुत कम रेट में मिल जाएगा। अवेलेबल है हमारे पास। और इसमें जो आपको मार्जिन रहने वाला है वो डबल का मार्जिन रहेगा। सर बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस है जी। आप स्टार्टिंग में 3 पेटी हमसे मंगा सकते हैं। पैन इंडिया में आप कहीं से भी यहाँ मंगा सकते हैं, बाय कुरियर हम लोग पहुँचाते हैं। और एक पेटी में कितना 20 बॉटल होती है? सर एक पेटी में, एक बॉक्स में 20 बॉटल्स होती है जी। तो आप ये 3 पेटी जैसे हमसे खरीदिए छोटा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। ओके। आप 3-3 पीस पर शॉप पर रख कर आइए। नेक्स्ट डे आप जाएंगे, अपना पेमेंट लेकर आएंगे, नेक्स्ट ऑर्डर भी साथ में लेकर आएंगे क्योंकि जो इसकी क्वालिटी रहने वाली है बिल्कुल A1 क्वालिटी है। ओके। और सर मेनली जो इंजन ऑयल में जो प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है वो क्या होता है, अपना जो इंजन ऑयल होता है वो काला पड़ने लगता है। हाँ जी। पर ये काफी थिक है, काफी रेडिश कलर है। अच्छा। तो इसमें ये ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करनी पड़ती है। मिलने वाली मतलब क्वालिटी की बात करूँ तो A1 क्वालिटी इसमें होने वाली है। जैसे कि बड़े बड़े जो ब्रांड्स के जो इंजन ऑयल आते हैं जैसे कैस्ट्रॉल हो गया, गल्फ वगैरह हो गया, मोटुल हो गया, तो सेम वैसी ही क्वालिटी आप लोगों को इस अमेरॉन में भी मिलने वाली है आप लोगों को। सर ये जो इसमें जो गाड़ी चलती है हमारी 2000 से लेके 2500 तक की रेंज को कवर करती है। चल जाती है इसमें। हाँ जी, स्पेशली ये 2 व्हीलर्स के लिए ही होता है। ओके। और इसमें अगर आप ऑर्डर पे बनवाना चाहते हैं कुछ, जैसे आप चेंजेस कराना चाहते हैं तो वो भी हो सकते हैं। जैसे लीटर्स में कोई 900 ml लेता है, कोई 800 ml लेता है, कोई 1 लीटर लेता है। क्वांटिटी वाइज इसमें मिलने वाला है। सर कस्टमर की रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, किसी को 2.5 लीटर 5 लीटर भी चाहिए मिल जाएगा, वो भी मिल जाएगा। और कार वगैरह के लिए भी मिल जाता है उसमें? सर हाँ जी मिल जाता है। मतलब हर तरह के लुब्रिकेंट आपके पास मिलने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। और अगर मान लीजिए मैम कोई अगर अपना ब्रांड बनवा करके भी मंगवाना चाहे तो वो हो जाएगा? सर हो जाएगा। आप जैसे कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है हम उसको उसी के अकॉर्डिंग फिल कर देते हैं। मतलब अगर क्वांटिटी ज्यादा होगी तो उसके हिसाब से फिर बन जाएगा ना? हाँ जी सर बिल्कुल। ओके। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, काफी अच्छा आप लोगों को लुब्रिकेंट यहाँ से मिलने वाला है और सबसे अच्छी बात है कि क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है और प्राइसिंग आप लोग एकदम रीजनेबल बॉटम प्राइस होने वाला है क्योंकि यहाँ पे बेसिकली एक मैन्युफैक्चरर से आप लोग डीलिंग करेंगे जो कि इंजन ऑयल वगैरह बनवाते हैं, तो आप लोगों को कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और मैम अगर मान लीजिए कोई बिजनेस वगैरह स्टार्ट करना चाहता है तो कितने रुपीस से मिनिमम स्टार्ट कर सकता है? कितना इन्वेस्टमेंट उसको करना पड़ेगा मिनिमम? सर मिनिमम मैंने आपको बताया 3 पेटी। हाँ जी हाँ जी। तो आप ये अपना 8 के आसपास 8 से 9,000 रुपए 8 से 9,000 के अंदर में 3 पेटी आ जाएगी। उसमें सर आपको डबल से भी ज्यादा का प्रॉफिट मिलेगा। अच्छा, डबल से भी ज्यादा का। ओके। फिर उसके बाद अभी जो हमारे कस्टमर है जो हम पहले छोटा ऑर्डर देते थे 5 से 6,000 का, आज वो हमें लाखों का ऑर्डर दे रहे हैं। अच्छा। क्योंकि उनका जो बिजनेस है वो सक्सेसफुली रनिंग कर रहे हैं। ओके। तो आप भी यहाँ पे 3 पेटी मंगाइए, पर शॉप पर जाके 3-3 पीस रख कर आइए, 3-3 बॉटल, फिर आपको नेक्स्ट ऑर्डर मिल जाता है। ऐसा क्या होता है कि मार्केट में ये ब्रांड जो हमारा है मेड इन अमरॉन जी, ये ब्रांड है, ब्रांड से बिकता है सर। और इसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है, क्वालिटी एकदम A1 रहने वाली है, तो कस्टमर की डिमांड होगी। ओके। तो जैसे ये देख सकता हूँ दोस्तों, इसका जो ग्रेड है 20W40 का ग्रेड होने वाला है। ये इसका मल्टी ग्रेड है सर। ओके। तो किसी भी बाइक और 2 व्हीलर के लिए चल जाएगा नहीं सर? स्पेशली ये 2 व्हीलर्स के लिए होता है, आपकी बाइक हो गई, स्कूटी हो गई। तो और सर मेनली जो इशू मैंने आपको बताया था इंजन ऑयल में, सबसे बड़ा इशू ये आता है कि वो काला पड़ जाता है, पर ये वाला इंजन ऑयल बिल्कुल काला नहीं पड़ेगा। अच्छा। और आपकी गाड़ी 2 से 2,500 किलोमीटर आराम से चल सकती है। तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
और दिल्ली के बाहर का हो तो वो कैसे ऑर्डर कर सकता है आपसे? सर दिल्ली के बाहर की आप बात करें, मैं पूरी पैन इंडिया की बात कर रही हूँ। पैन इंडिया में कहीं से भी आप हमें ऑर्डर दे सकते हैं, बाई कुरियर हम लोग पहुँचाते हैं वहाँ पे। अच्छा, बाई कुरियर पहुँच जाएगा? हाँ जी सर, पूरा ऑल ओवर पूरा इंडिया हम लोगों ने कवर कर रखा है। कुरियर का कोई चार्ज वगैरह पड़ता है मैम उसका? सर चार्ज वगैरह नहीं होता है इसमें। अच्छा, फ्री दे रखा है, ट्रांसपोर्टेशन नहीं है। आप पैन इंडिया में कहीं से भी अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हमसे मंगवा सकते हैं 3 पेटी। ओके ओके। तो दिए हुए नंबर पे कॉल करके आपसे दिए गए नंबरों पे सर, जो स्क्रीन पे आपके नंबर शो हो रहे हैं उन नंबरों पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं जी। आपको सारी प्राइस लिस्ट वगैरह, काम करने का तरीका, सब कुछ आपको हम समझा देते हैं। और अगर सर कस्टमर यहाँ पे विजिट करना चाहता है तो दिल्ली में हमारा एड्रेस है A8 न्यू गोविंदपुरा, रशीद मार्केट, ईस्ट दिल्ली 51। सर विजिट भी कर सकते हैं। हमारे ऑफिस की टाइमिंग होती है सुबह 10 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक। अच्छा, तो आप किसी भी टाइम आके विजिट कर सकते हैं। अगर आपको लुक एंड फील करके विजिट करके चेक करके लेना है तो आप यहाँ पे आ सकते हैं, वरना आप कॉल करके मैम से घर बैठे भी इसको ऑर्डर मंगवा सकते हैं। तो उसके लिए क्या प्रोसेस होता है मैम? आपके पहले बैंक अकाउंट में पैसा डलवा दें, उसके बाद आप कुरियर करवा देते हैं? सर पहले हमारा कंपनी का करंट अकाउंट है जी, और आप उसमें पेमेंट करिए जी। उसके बाद हम यहाँ से माल डिस्पैच करते हैं और वर्किंग डेज में 4 से 5 डेज के अंदर चाहे तो 4-5 दिन के अंदर उसको माल मिलने वाला है। विद इन 4-5 डेज सर आपको डिलीवरी हो जाती है। ओके, तो देख सकते हैं दोस्तों, काफी नामी ब्रांड है एमेरॉन के नाम से और मार्केट में काफी एस्टेब्लिश भी है, तो आप लोग इजिली इसको यूज करवा सकते हैं। किसी कोई बिजनेस वगैरह स्टार्ट करना हो इंजन ऑयल लुब्रिकेंट से रिलेटेड, तो आप लोग यहाँ से माल मंगवा करके काफी हाई प्रॉफिटेबल बिजनेस है, तो आप लोग शुरू कर सकते हैं इस काम को और लाखों रुपए कमा सकते हैं महीने के। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है यार तो लाइक मार दिया करो यार, एक लाइक होता छोटा सा उसको मार दिया करो। और जो लोग भी नए हैं मेरे भाई, सब्सक्राइब कर दो, एक लाल कलर का बटन होता है उसको दबाना है आप लोगों को, और उसके बगल में घंटी का ऑप्शन होता है तो टर्न करके उसको मार दीजिए। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए खुश रहिए, सावधान ना करिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सफरनामा। धन्यवाद।